Good morning. Welcome to online classes from LP Public School. Myself is सीमा यादव. तो चलिए आज हम रीड करेंगे और राइट करेंगे वॉवेल साउंड ऑफ ए. तो आप लोग भी मेरे साथ कॉपी ले लीजिए, CW और डेट डाल लीजिए. डेट डाल के फर्स्ट लाइन में हेडिंग डालेंगे. आप लोग मेरे साथ राइट करिए. फर्स्ट लाइन में हमारा है वॉवेल VOWEL, वॉवेल SOUND साउंड OF ऑफ ए. वॉवेल साउंड ऑफ ए. तो हम आज आपको वॉवेल साउंड ऑफ ए पढ़ाएंगे. पहले आप देखिए ए का, ये हमारा ए है. ए का फोनिक साउंड क्या होगा? आए. क्या होगा? आए. ए का फोनिक साउंड आए होगा. और मान लीजिए इसमें हम प्लस टी करते हैं, तो ए में टी को प्लस करेंगे तो टी का फोनिक साउंड क्या बनेगा? ट. क्या बना? ट. ए का फोनिक साउंड आए और टी का फोनिक साउंड ट. ट. तो ए और टी मिलकर क्या बना? ऐड. ऐड. क्या बना? ऐड. ऐसे ही हमारा ए का फोनिक साउंड ऐ हो गया प्लस एन. एन का फोनिक साउंड क्या होगा? न. क्या बना? न. ए का फोनिक साउंड ऐ, न का एन का फोनिक साउंड न. ए और एन, न सॉरी, ए और एन मिलके क्या बना? एन. क्या बना? एन. हिंदी में हमारा हो गया एन. ओके, आप बच्चों को ऐसे ही कंसेप्ट करवाएंगे. ओके, ए का फोनिक साउंड ऐ, टी का फोनिक साउंड ट, एच का फोनिक साउंड फ. एच का क्या बना? एच का फोनिक साउंड फ. टी का फ. पी का क्या बनेगा? फ. एम का म. ओके, तो चलिए हम राइट करते हैं ए एंड टी. ए टी. ए टी. ऐड. ए टी. ऐड. ऐड. ऐड साउंड में हम राइट करेंगे. बच्चों से बोलेंगे ए टी ऐड हो गया और आर का फोनिक साउंड र. क्या बना? र. तो यहाँ ए और टी राइट करेंगे तो क्या बनेगा? आर ए टी राइट. क्या बना? आर ए टी राइट. नेक्स्ट एम. एम का फोनिक साउंड म. क्या बना? म. ए टी. ऐड ट. मैं ट. एम ए टी मैं ट. मैट. नेक्स्ट एफ. एफ का फोनिक साउंड एफ. एफ का फोनिक साउंड फ. क्या बनेगा? फ. ए. ए का आई. टी का ट. टी का फोनिक साउंड ट. एफ ए टी फाइव. एफ ए टी फाइव. नेक्स्ट हमारा एच. एच का फोनिक साउंड फ. क्या बना? फ. ए का आई. टी का ट. एच ए टी फाइव. एच ए टी फाइव. नेक्स्ट हमारा ऐसे ही है ए एन. एन. ए एन एन. ए एन एन. तो इसका हमारा होगा पी ए एन. पी ए एन. पैन. प का टी सॉरी पी का फोनिक साउंड क्या होगा? प. टी का क्या होगा? प. ए का आई. एन का न. पी ए एन पैन. नेक्स्ट एम ए एन.
आई, एन का न, आर एन रैन। नेक्स्ट ऐसे ही हमारा ए एंड पी, एप, ए पी एप, एप साउंड। अब हम राइट करेंगे एप साउंड। एप साउंड में हमारा बनेगा सी ए पी, सी ए पी कैप। सी का फोनिक साउंड क, क्या बना क, सी का फोनिक साउंड क, ए का आई, पी का प, सी ए पी कैप, सी ए पी कैप। नेक्स्ट है टी ए पी, टी का फोनिक साउंड ट, टी का फोनिक साउंड ट, ए का आई, पी का प, टी ए पी कैप, टी ए पी कैप। नेक्स्ट एम ए पी, मैं, एम का फोनिक साउंड म, एम का क्या होगा म, ए का आई, ए का आई, पी का प, एम ए पी मैं, एम ए पी मैं। नेक्स्ट जी ए पी गए, जी ए पी गए, जी का ग, जी का फोनिक साउंड क्या बनेगा ग, ए का आई, ए का आई, पी का प, जी ए पी गए, जी ए पी गए। तो चलिए इसको हम एक बार रीड कर लेते हैं। एटी एट साउंड, आर ए टी रेड, आर ए टी रेड, एम ए टी मैड, एम ए टी मैड, एफ ए टी फैट, एफ ए टी फैट, एच ए टी फैट, एच ए टी फैट। एन साउंड, ए एन एन, एन साउंड पढ़ेंगे। पी ए एन पैन, पी ए एन पैन, एम ए एन मैन, एम ए एन मैन। नेक्स्ट है एफ ए एन फैन, एफ ए एन फैन। नेक्स्ट हमारा आर ए एन रैन, आर ए एन रैन। अब नेक्स्ट हमारा आई साउंड, कौन सा साउंड है आई साउंड, सी ए पी कैट, सी ए पी कैट, टी ए पी कैट, टी ए पी कैट, एम ए पी मैट, एम ए पी मैट, जी ए पी गैट। ऐसे ही आप CW एंड HW कॉपी पे राइट करेंगे और रीड करेंगे। ओके, थैंक्स।